व्हाट्सअप गाइस, मैं अंकित राठौर चैनल का स्वागत करता हूं। और आज यामाहा R15 V3 बाइक के डैशबोर्ड पे लगे हुए स्पीडोमीटर की सेफ्टी के लिए मंगाए गए स्क्रीन प्रोटेक्टर की अनबॉक्सिंग पे होने वाला है। सो इस वीडियो के अंदर जो है मैं इस स्क्रीन प्रोटेक्टर की अनबॉक्सिंग और इसका इंस्टॉलेशन बताने वाला हूं, तो वीडियो के एंड तक जुड़े रहें और प्लीज़ वीडियो को एंजॉय करें। इस प्रोडक्ट जो है इस तरह की पैकिंग के अंदर डिलीवर्ड होता है और अब जो है हम इसको अनबॉक्स कर लेते हैं और देखते हैं इसके अंदर कैसे क्या मटेरियल डिलीवर्ड होता है। सो ऑर्डर जो है मैंने क्लस्टकोट कंपनी नाम के प्रोडक्ट का किया था और ये प्रोडक्ट जो है स्क्रीन प्रोटेक्टर होता है, लेकिन ये टेम्पर्ड ग्लास नहीं होता है। और इस ग्लास को जो है अपन MT-15 और यामाहा R15 V3 दोनों ही बाइक के ऊपर यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि दोनों के ही मॉडल जो हैं स्पीड मीटर वाले सेम होते हैं। तो हम इन दो बाइक पे तो इसको यूज़ कर ही सकते हैं। और पैकिंग जो है इस तरह की आती है, फ्लेक्सिबल क्वालिटी का ये प्रोटेक्टर है। ये टेम्पर्ड ग्लास नहीं होता है जो काफ़ी हार्ड हो। और ये इसका एक ऑथोराइज डॉक्यूमेंट होता है, प्लस प्रोटेक्टर जो है ये है, इसके ऊपर ये थैली लगी होती है। तो इसको एक बार अपन इंस्टॉल कर लेते हैं और फिर देखते हैं इसकी लुकिंग कैसी आती है। स्पीडोमीटर को अपन ने कपड़े से अच्छे तरीके से क्लीन कर लिया है, ताकि कोई भी डस्ट अगर रह जाए तो क्लीन हो जाए। और इसको जो है अपन सूखा ही रखेंगे, ये नहीं कि इसको पानी से धो दिया तो अगर धोने के बाद में कई बार इसकी ग्रिप नहीं भी बनती है, तो सूखे कपड़े से इसको साफ़ करना है और उसके बाद में अपन इस पर स्क्रीन प्रोटेक्टर इंस्टॉल करेंगे। I wanna see the sunrise and your sins, just me and you. Light it up on the run. Let's make love tonight. Make it up. मैकेनिक सही नहीं है हमारा इंस्टॉल करने वाला, हर चीज़ को 3-4 बार निकाल के लगाने वाले हमसे। सो गाइस, इंस्टॉल होने के बाद में ये ऐसा दिखता है और इसके ऊपर जो है एक टेम्परेरी थैली लगी हुई होती है, जिसको हटाने के बाद में प्रॉपर लुक आता है उसका। We were shut like a jacket, so do yours. We would roll down the rapids to find a wave that fits. Can you feel where the wind is? Can you feel it? तो भाई ऐसा कुछ लुक आ रहा है और काफ़ी शाइन मार रहा है। बब्बल ग्लास लग गया हुआ है, सही बात है। I wanna see the sunrise and your sins, just me and you.